ए आय आय लढवणार लोणार नगरपरिषद निवडणूक लोणार येथे ए आय आय एमच्या वतीने पत्रकार बांधवांचा सत्कार समारंभ व निवडणूक पूर्व पत्रकार परिषद लोणार येथे ए आय एम आय एम पक्षाच्या वतीने तालुका व शहरस्तरावर पत्रकार बांधवांचा सत्कार समारंभ तसेच आगामी स्थानिक स्वराज्य संस्था निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर पत्रकार परिषद आयोजित करण्यात आली हा कार्यक्रम गुरुवारी सकाळी अकरा वाजता गौडीपुरा येथील सुभान परसुवाले यांच्या निवासस्थानी उत्साहात पार पडला कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी ए आय एम आय एम तालुकाध्यक्ष तोफिक अली तर प्रमुख उपस्थितीत लोणार शहराध्यक्ष अमजद खान बुलढाणा जिल्हा सोशल मीडिया प्रभारी साहिल खान युवा लोणार तालुका उपाध्यक्ष अश्फाक परसुवाल यांच्यासह सय्यद जमीर समीर जावेद शेख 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 साहिल मुजफ्फर यासारखे पदाधिकारी व मान्यवर उपस्थित होते या प्रसंगी बोलताना पदाधिकाऱ्यांनी पत्रकार बांधवांचा समाजातील महत्वाचा सहभाग अधोरेखित केला सद्य घटनांचे प्रतिबिंब प्रतिबिंब समाजापर्यंत पोहोचवणारे पत्रकार हे लोकशाहीचे चौथे स्तंभ असून त्यांचा सन्मान करण्याचा उपक्रम ए आय एम आय एमच्या वतीने राबवण्यात आल्याचे तालुकाध्यक्ष तौफिक अली यांनी सांगितले पुढे बोलताना पदाधिकाऱ्यांनी येणाऱ्या स्थानिक स्वराज्य संस्था व निवडणुकांबाबत पक्षाची भूमिका स्पष्ट केली आमचा पक्ष सर्व जातीधर्मातील लोकांना सोबत घेऊन सर्व निवडणुका लढण्याचा निर्धार केला आहे विकासाच्या मुद्द्यावर काम करणार लोणार शहरात दीर्घकाळापासून प्रलंबित असलेल्या पाणीटंचाई घरकुल समस्या रस्त्यांची व नागरी सुविधा या विषयावर प्राधान्याने लक्ष देण्यात येईल फक्त राजकारण करण्यासाठी नव्हे तर लोकांचे प्रश्न मार्गी लावण्यासाठी आम्ही बांधील ला आहोत असे तालुकाध्यक्ष तौफिक अली यांनी स्पष्ट केले व आगामी जिल्हा परिषद पंचायत समितीचे पेन निवडणूक लढवण्याचे स्पष्ट केलेले आहे व आमच्याकडे योग्य उमेदवार पण आहे असे स्पष्ट केले व आम्ही येणाऱ्या सर्व निवडणूक लढवणार असा इशारा दिला व आमच्याकडे सर्व कॅटेगरीसाठी उमेदवार आहे ते पण सांगितले जर निवडणूक ओपन सुटली तर स्वतः ए आय एम आय एमचे लोणार तालुका अध्यक्ष तोफिक सर हे स्वतः नगरपरिषद लढतील पण जर जागा राखीव असली तर आमच्याकडे लोकचर्चित चेहरा पण आहे हे आम्ही स्पष्ट करून त्यांनी सांगितलेलं आहे शहराध्यक्ष अमजद खान यांनी सांगितले की युवकांना राजकारणात संधी मिळाली पाहिजे पत्रकार परिषदेमध्ये उपस्थित सर्व पदाधिकाऱ्यांनी एकमुखाने सांगितले की ए आय एम आय एम पक्ष फक्त घोषणांवर नाही तर वास्तव कामावर भर देणार असून सर्वसामान्य माणसाच्या जीवनमान उंचावण्यासाठी वचनबद्ध आहे कार्यक्रमास उपस्थित सर्व पत्रकार बांधवांचा शाल्व पुष्पगुच्छ देऊन सत्कार करण्यात आला येथे विश्वगामी संघटनेचे जिल्हा अध्यक्ष सज्जदभाई व तालुका अध्यक्ष जब, जब जुबेर कुरेशी व सर्व संघटनाचे पद अधिकारी पण उपस्थित होते या सोहळ्यामुळे ए आय एम आय एम पक्षाचे स्थानिक कार्यकर्ते व पत्रकार बांधव यांच्यात सुसंवाद व एकात्मतेचे नवे पर्व सुरू झाले सिटी इंडिया न्यूजसाठी लोणार प्रतिनिधी फिरदोस खान पठाण पार्टी ने किसी को भी कंफर्म टिकट डिक्लेयर नहीं किया है जो ये दावा करता है कि मैं कंफर्म हूँ या पार्टी ने मेरा टिकट डिक्लेयर कर दिया है तो ये सब अफवाहें है इस पर बिल्कुल तोज्जह ना दे फाइनल जो होंगे टिकट्स, वो रूटर छूटने के बाद में आरक्षण छूटने के बाद ही होंगे उससे पहले अगर कोई दावा करता है तो वो दावे में कोई सच्चाई नहीं है ये मैम का अभी कोई उम्मीदवार फिक्स नहीं है का मतलब यह है कि अभी जब तक के आरक्षण नहीं छूटता क्योंकि मैं खुद एक नगर अध्यक्ष पद के लिए दावेदार हूँ लेकिन मैं ओपन कैटेगरी में आता हूँ आरक्षण तो फिर मेरा टिकट कैसा डिक्लेयर होगा तो हम रूटर छूटने का और आरक्षण छूटने का इंतजार करेंगे और उसके बाद डिक्लेयर करेंगे महिला आरक्षण अगर छूटता है तो ओपन से अगर छूटेगा तो भी मैं खुद ही मेरी वालदा को कैंडिडेट के तौर पर डिक्लेयर करूँगा यहाँ पर इनशाला अगर ओपन से ओपन घोषित होता है तो ओपन है और अगर ओपन कैटेगरी में नहीं होता है ओ बी सी में होता है या फिर एस समाज में होता है तो हमारे पास इतने कैंडिडेट हैं और दमदार कैंडिडेट है कि इन शाला वक्त आने पर हम उनके नाम का अनाउंसमेंट करेंगे और आरक्षण किसी भी छोटे ए आई एम आई पूरी ताकत से लड़ेगी देखना सिर्फ ये है कि जो हमारे अभी नीति बना रहे हम जो जिन कैंडिडेट्स को लेकर उनके हिसाब से रुटक छूटते हैं या आरक्षण छुटते हैं या नहीं ये हमको देखना बाकी है और इसके बाद में जो रस्टर छूटेगा ओ बी सी एस सी या फिर ओपन में कोई महिला तो वो हिसाब से फिर आगे की हम रोजनीति तय करेंगे बाकी आज के तारीख में हमारे पास में कैंडिडेट भी है नगर अध्यक्ष के लिए भी और नगर सेवक के लिए सिर्फ हम एक ही बात बोलेंगे कि इन आने वाली नगर पालिका हम पूरे जी जान से लड़ेंगे दूसरी बात एक कि लोनार के जो भी मसले हैं क्या वो पूरे मसले हल करने की कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा जैसे तो तो पानी का मसला हो गया लाइट का मसला हो गया साफ़ सफाई का हो गया और बहुत से लोगों का घर कुल का जो मसला है सिलसिल घर कुल के लोगों के आधे पैसे मिले मिलेंगे आधे पैसे नहीं मिले आज की तारीख में लोग घर कुल के फॉर्म भरे जबकि अभी घर कुल के फॉर्म भरना ही है बंद है फिर भी लोग नगर पालिका को देखते हुए खाली बस मूल जबानी घरपुर के फॉर्म ले रहे ऑनलाइन भर दे रहे उसका अभी रिजल्ट कुछ आना नहीं है बहुत से लोगों के पिछले इसमें भी नाम आए हुए हैं फिर भी उनके अभी तक घरपुर भी मिले नहीं और ना ही कुछ हुआ हमारे पास एक कैंडिडेट ऐसा है जिनका घरकुल आया हुआ है वो घरपुल के चक्कर में वो भाई आज बीमार मतलब उसको एक से डेढ़ लाख रुपये लग गए घरपुल के फॉर्म वापस उसको तो ये करने के लिए फॉर्म भरने के लिए गई थी गिर गई तो आज वो दवा खाने में ऐसे भी लोग हैं छोटे लोग शिवसेना इन दो पार्टियों ने लोनार की नगर पालिका पर राज किया है और सिर्फ आपस में अपने खुद के घर भरने के इन्होंने काम किया है विकास के मुद्दे पर अगर बात की जाए तो लोनार में आज तक फिल्टर पानी नहीं है डोनार में जो पानी आता है वो पीने लायक नहीं है नलों के अंदर तो ए आई एम आई हम मजबूत नीति के साथ इलेक्शन में उतरेंगी विकास के मुद्दे पर उतरेंगी और इन जीत कर आने के बाद जो वादे हमने पब्लिक से किए हैं उसको तो हम जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश भी करेंगे